हाय गाइज, आज मैं आपको हमदर्द जोशीना सिरप के बारे में बताऊंगा दोस्तों। जो 12 जड़ी बूटियों से बना एक प्राकृतिक उपचार है जो सामान्य सर्दी और खांसी की रोकथाम और कमी में सहायता करता है। पूरी तरह से प्राकृतिक सामक न करने वाला फॉर्मूला बिना किसी दुष्प्रभाव के छाती में जमाव, नाक की जकड़न और खांसी से राहत दिलाने में मदद करता है। इसमें सामग्री है तुलसी, मुलेठी, अमलतास, उन्नाव, बियोबा, अडुरेटा, सैपिस्तान, कार्डिया लैटिफोलिया, ग्लाइसिराइजा, ग्लैब्रा, जिफिसज और भी गाइज हैं। इसके मुख्य मुलेठी, उन्नाव, अमलतास, तुलसी है दोस्तों। मुलेठी गले की जलन को कम करने में मदद कर सकती है। उन्नाव खांसी से राहत दिलाता है दोस्तों। अमलतास खांसी और छाती में जमाव के लक्षणों से राहत दिलाने में मदद कर सकता है।